हाय गाइस, मेरे यूट्यूब चैनल में आपको स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में आपको मैं एक वायरलेस ईयरफोन रिपेयर करके दिखाने वाला हूँ। देखिए, इसमें ये प्रॉब्लम है कि ये ऑन तो हो रहा है, इसमें साउंड नहीं आ रही है। देखिए JBL के ईयर वायरलेस ईयरफोन, ठीक है। देखिए मैं इसे ऑन कर रहा हूँ तो ये ऑन तो हो रहा है। देखिए इसमें एक इंडिकेटर लाइट है, ठीक है। ऑन तो हो रहा है ये। अब मैं इसे आपको मोबाइल से कनेक्ट करके भी दिखाऊँगा, ठीक है। तो देखिए मैं इसे ऑन कर लिया है। अब मैं इसे ब्लूटूथ में कनेक्ट करके देखिए इसमें एक सॉन्ग लगाऊंगा, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पे ब्लूटूथ इसका ऑन कर लिया है। अब मैं मोबाइल से इसे कनेक्ट कर लेता हूँ, देखिए यहाँ पे, ठीक है। तो मैंने इसे ऑन कर लिया ब्लूटूथ को। देखिए मैं यहाँ पे आया ब्लूटूथ पे। तो वायरलेस स्पॉट करके एक ऑप्शन आया, देखिए इसका नाम। तो देखिए फाइनली ये कनेक्ट हो चुका है। देखिए इसमें बैटरी परसेंट भी इसे इंडिकेट कर रहा है। तो ये बैटरी तो फुल चार्ज है इसके अंदर से। तो मैं इसे सॉन्ग प्ले करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो मैं कहा अरे मैं सॉन्ग लगा रहा हूँ, देखिए। तो मैं सॉन्ग मतलब आवाज़ को फुल कर लिया है, देखिए। देखिए मैंने सॉन्ग प्ले कर लिया है, देखिए। और यहाँ से पे मैं वॉल्यूम भी यहाँ से बढ़ाऊँगा वायरलेस ईयरफोन से। देखिए यहाँ पे वॉल्यूम का कम ज़्यादा का स्विच है, यहाँ पे बटन। देखिए यहाँ पे मैं, देखिए फुल कर लिया आवाज़, फिर भी इसमें साउंड नहीं आ रही है। मैं आपको माइक पास ला के दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए कोई साउंड नहीं आ रही है। देखिए इस तरह, देखिए यहाँ पे कोई साउंड नहीं आ रही है। देखिए इसमें कोई साउंड ना आ रही है दोनों स्पीकर में, लेफ्ट राइट के, ठीक है। तो सब पहले हम इसका डिस्कनेक्ट कर लेंगे ईयरफोन को। तो देखिए, तो फाइनली हम इसे ओपन करने का तरीका आपको बताऊंगा। देखिए पहले हम ब्लूटूथ वायरलेस हेडफोन को पहले ऑफ़ कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपको तो एक, देखिए खास से आपको ओपन कर, देखिए यहाँ पे इसके यहाँ से हमारे ये स्पीकर निकले हुए, ठीक है, लेफ़्ट राइट के। वहाँ से आपको ओपन कर लेना है थोड़ी सी। देखिए इस तरह टेस्टर से आप या फिर स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे ओपन कर लीजिए। देखिए यहाँ से साइड से आपको इसे उठाना है, ठीक है। इसके लॉक लगे हुए थे अंदर की तरफ, और इसके आपको देखिए इस वायरलेस ईयरफोन से वायर भी थोड़े से टूटे हुए लग रहे हैं। देखिए इस तरह आपको इसे ओपन कर लेना है। देखिए इसे ज़्यादा तो उसे भी नहीं करना, क्योंकि ये टूट भी सकता है। इसके लॉक अंदर से, इसे अंदर लॉक लगे होते हैं, ठीक है। तो मैं धीरे धीरे इसे ओपन कर लेता हूँ। देखिए इसके अंदर, देखिए इसमें क्या समस्या हो सकती है, जिस तरह इसमें साउंड नहीं आ रही है। तो पहले मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। देखिए इस तरह आपको धीरे धीरे ओपन कर लेना है इसका कवर। देखिए तो मैं इसे धीरे धीरे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ से मैं इसे उठा लिया है। देखिए यहाँ से एक कवर, देखिए यहाँ पे आपको मैं यहाँ पे एक बैटरी है 3.7 वोल्ट की। देखिए यहाँ पे इस तरह, देखिए यहाँ पे छोटा सा एक बोर्ड लगा हुआ है। ये इसे दूसरे साइड में वो बड़ा वाला बोर्ड है, छोटा बोर्ड है, ठीक है। देखिए यहाँ पे तो सही कनेक्शन लग रहा है। देखिए यहाँ पे कोई वायर टूट भी नहीं रहा। देखिए लेफ्ट राइट के, देखिए यहाँ से थोड़ी सी वायर कट रही है, देखिए स्पीकर से। देखिए यहाँ नीचे की तरफ इसके वायर पहले मैं डिस्कनेक्ट कर लूँगा, निकाल लूँगा यहाँ से सोल्डर आयरन की मदद से, ठीक है। देखिए यहाँ से स्पीकर के 2 वायर, तो मैंने इसे निकाल लिए। इसके अंदर बैटरी भी है, देखिए कनेक्ट है यहाँ पे। तो थोड़ा धीरे से मैं काम कर रहा हूँ, जिससे कि शॉर्ट सर्किट ना हो, ठीक है। देखिए यहाँ से पहले मैं अच्छी तरह से इसको वायर को छील के अच्छी तरह से यहाँ पे इस वायर की सोल्डिंग करूँगा अच्छी तरीके से, ठीक है। यहाँ पे देखिए यहाँ से वायर थोड़े से कट रही थी, देखिए यहाँ से। तो पहले मैं यहाँ से काट लूँगा और इसे ऊपर सोल्डर कर लूँगा। इसके ऊपर एक पॉलिश लगी होती है, इसे आपको माचिस से या फिर लाइटर से उतार सकते हो, फिर जाके इस पर सोल्डिंग होगी इस वायर पे, ठीक है।
तो सबसे पहले मैं इसे कट कर लूँगा और जितनी वायर की ज़रूरत है उतनी वायर को मैं छील के इस पर सोल्डिंग करूँगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैं इसे सोल्डिंग कर लेता हूँ जल्दी से इस वायर को छील के। तो देखिए यहाँ से मैं छील लेता हूँ अच्छी तरीके से, फिर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए फाइनली मैं इसे छील लिया 2 वायर। देखिए उसके ऊपर मैं सोल्डिंग कर लेता हूँ जल्दी से। तो देखिए यहाँ पे इसके ऊपर मैं आपको शायद आपको दिख रहा होगा, देखिए इसके ऊपर इस तरह पे फ्लॉप पॉलिश लगे थे, तो अच्छे से आपको इसको राइटर से इसकी कोटिंग हटानी होती है। इसके ऊपर एक कोडिंग होती है, ठीक है। इस तरह आपको निकाल सकते हो। देखिए इस तरह आयरन को रख के, और देखिए यहाँ पे एक वायर पे हमारी सोल्डिंग हो चुकी है, अब दूसरे वायर पे इस तरह ही सोल्डिंग कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसके ऊपर कर लेता हूँ अच्छी तरीके से। देखिए जैसे कि फाइनली इस पे दोनों ऊपर सोल्डिंग हो चुका है, ठीक है। अब मैं इसे फिर से वैसे ही लगाऊंगा जिस तरह निकालता। पहले आपको मैं मल्टीमीटर से चेक करके दिखाऊंगा स्पीकर को किस तरह चेक करते हैं, ठीक है। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पे लगाएंगे, ठीक है। देखिए थोड़ी सी प्रोब्स दिक्कत कर रही है, ठीक है। तो प्रोब्स को लगा लेता हूँ, फिर मैं कोई सी कंटिन्यूटी चेक करके दिखाऊंगा स्पीकर की। इसमें भी साउंड आया तो स्पीकर हमारा ओके है। देखिए इसमें भी साउंड आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे मैं इस पर दोनों पे वायर पे अच्छी तरह इस तरह लगा वायर, दोनों वायर पे इस पर रीडिंग चेक की जाती है। देखिए इस पर कोई कंटिन्यूटी नहीं आ रही। देखिए इस पर कोई भी रीडिंग आनी चाहिए, साउंड या रीडिंग, ठीक है। तो इसमें कोई ऐसे नहीं आ रही। देखिए तो हमारे वायर में भी दिक्कत हो सकती है, या फिर आप में इसके अंदर स्पीकर में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो देखिए तो हम सबसे पहले स्पीकर को ओपन कर लेंगे, ठीक है। इसकी कैप उतार के देखिए यहाँ पे नो सप्लाई की वजह से आपको इसे किस तरह ओपन करते हैं मैं दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो इस तरह नो सप्लाई लेके आपको चारों ओर से बराबर अच्छी तरह इसको दबाना, ज़्यादा देर भी नहीं लगाना। देखिए आप स्पीकर खराब हो सकते कि इसके अंदर के वायर टूट चुके थे। देखिए पहले हम इसके वायर की कंटिन्यूटी चेक करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इस तरह देखिए हमने यहाँ से वायर को मतलब निकाल लिया है, और आपको स्पीकर के चेक करके दिखाते हैं। देखिए इस तरह स्पीकर को चेक किया जाता है। थोड़ा मैं कैमरे को थोड़ा जूम कर लेता हूँ, ठीक है। जैसे वो अच्छी तरह से दिखे। यहाँ पे आपको 2 पॉइंट दिखेंगे इस तरह के स्पीकर के, प्लस में आपको इसमें प्लस माइनस के हिसाब में लगाना, आपको कैसे भी इस तरह चेक कर लेना। देखिए इस तरह देखिए यहाँ पे कंटिन्यूटी आ रही है तो हमें स्पीकर तो ओके, ठीक है। सही से लगा लेता हूँ प्रोब्स को। देखिए स्पीकर तो हमारा ओके है, हमारी वायर में सकती है, ठीक है। इसके अंदर से वायर कट भी हो सकते हैं बीच में से, तो वायर को भी इसी तरह चेक कर लेना आपको, ठीक है। सबसे पहले हम इस वायर को इसके ऊपर की कोडिंग हटा के इस पर सोल्डिंग कर लेंगे, ठीक है। कि फिर से मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ स्पीकर को, जिससे आपको अच्छी तरीके से समझ आए, ठीक है। देखिए मैं इस तरह प्रोब्स को लगा देता हूँ। देखिए यहाँ पे कंटिन्यूटी आ रही है, ठीक है, अच्छी तरीके से। देखिए तो देखिए यहाँ पे वायर को अच्छी तरह से छील लेंगे देखिए इस तरह।
तो देखिए इसके ऊपर कैसे देखिए कोडिंग लगे थे। देखिए इस तरह आपको आयरन रख के 5 मिनट रख के इस आयरन को इसके ऊपर सोल्डिंग हो जाएगी, या आप माचिस या लाइटर के ऊपर थोड़ी देर रख के इसकी कोडिंग उतर जाएगी। ठीक है, इसके ऊपर आसानी से सोल्डिंग नहीं होती है। ठीक है, तो इसके ऊपर इस तरह सोल्डिंग कर सकते हो आप। देखिए इस तरह मैं कर रहा हूँ। देखिए एक वायर पर सोल्डिंग हो चुकी है। देखिए यहाँ पे मैं दूसरे वायर पर सोल्डिंग कर लेता हूँ, फिर इसको मैं वायर को चेक करूँगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे ऊपर एक वायर पर सोल्डिंग अच्छी तरह से हुई है। देखिए आप दूसरे वायर पर इसी तरह से कर लेता हूँ। देखिए इस तरह। तो यहाँ पे को हमें सोल्डिंग हो चाहिए दोनों वायर पे। देखिए एक प्रोप्स, देखिए एक वायर पे हम एक प्रोप लगाएंगे मल्टीमीटर की। देखिए यहाँ पे एक गोल्डन कलर का वायर है, तो दूसरे पॉइंट में से आया हुआ, दूसरी तरफ से आया हुआ गोल्डन वायर पे इस तरह चेक की जाती है। तो देखिए यहाँ पे इस तरह कंटिन्यूटी आ रही है इसमें दूसरे वायर पे। ठीक है, तो हम दोनों वायर पे अच्छी तरह से कंटिन्यूटी आ रही है, तो हमारे वायर का फॉल्ट नहीं था। अंदर में से इस स्पीकर के वायर टूट चुके थे दोनों, इसके लिए इसमें प्रॉब्लम आ रही थी। ठीक है, देखिए इसे अच्छी तरह से यहाँ पे रीडिंग आ रही है। ठीक है, देखिए हम इस पे ग्रीन और दोनों ग्रीन पे मैंने प्रॉप्स एक प्रॉप्स लगाई है। ठीक है, यहाँ पे कंटिन्यूटी आ रही है, तो हम दोनों बार ओके। देखिए अब मैं गोल्डन पे 2 प्रॉप्स लगाऊंगा मल्टीमीटर की। देखिए इस तरह। तो देखिए शायद आप दिख रहा है 2 वायर। देखिए गोल्डन और ग्रीन, तो हमारे ये दोनों वायर ओके है। ठीक है, देखिए फिर से मैं प्रॉप्स को लगा लेता हूँ गोल्डन पे। देखिए गोल्डन पे देखिए दोनों प्रॉप्स तो यहाँ पे अच्छी तरह से कंटिन्यूटी आ रही है। ठीक है, तो मैं इसमें कोई प्रॉब्लम होता है अपने स्पीकर के वायर इस पर कनेक्ट करूँगा 2 वायर। तो देखिए यहाँ पे स्पीकर है। देखिए इसमें तो आपको पॉइंट दिखेंगे, वहाँ पे आपको 2 वायर कनेक्ट कर लेने हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं वायर दोनों वायर कनेक्ट कर ले। देखिए एक वायर को मैंने कनेक्ट कर लिया, अभी इस वायर को मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए आप दोनों वायर अच्छी तरह से कनेक्ट कर ले। ठीक है, तो मैं जैसे पैक कर लेता हूँ स्पीकर को। देखिए इतने अच्छी तरह से सेट हो चुका है स्पीकर। तो हम इसमें वायर जैसे निकालते हैं वैसे आपको कनेक्ट कर लेना है। ठीक है, कि मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ और फिर से मैं स्पीकर को चेक कर लेता हूँ। देखिए रीडिंग आनी चाहिए। देखिए अच्छी तरह से रीडिंग आ रही है, तो स्पीकर हमारा ओके बन के तैयार हो चुका है। ठीक है, देखिए इस तरह अब इस पर जैसे निकालते हो इसके ऊपर वैसे ही आपको सोल्डिंग कर लेनी है। ठीक है, देखिए यहाँ पे जिस तरह निकाला छोटा सा पोबू, तो मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ इसी बोर्ड के ऊपर। तो जैसे निकालता हूँ उस तरह मैं इस पर सोल्डिंग कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैं जल्दी से इसे कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे 2 मैंने जैसे निकाला, तो इस तरह आपको 2 पॉइंट्स निकाले दिखे होंगे यहाँ पे, उसके ऊपर आपको सोल्डिंग कर लें। ठीक है, तो मैं इसे जल्दी से इसे कर लेता हूँ उस पर ऊपर सोल्डिंग। तो देखिए यहाँ पे उसके ऊपर मैं कर लेता हूँ सोल्डिंग। ठीक है,
तो हमारे एक तो सोल्डिंग कर लिए मैंने, अब दूसरे जो पे मैं सोल्डिंग कर लिए देखिए दोनों पॉइंट्स पे, ठीक है। तो हमारे एक साइड के स्पीकर का काम पूरा हो चुका है, ठीक है। देखिए अब मैं दूसरे वाले देखिए स्पीकर के देखिए इसके दूसरे वाले स्पीकर से निकला हुआ वायर को मैं इसे रिपेयर कर लेता हूँ। देखिए मेन बोर्ड से आया हुआ, ठीक है। देखिए यहाँ से देखिए ये वाला, तो देखिए यहाँ पे दूसरे वाले को भी इस तरह देखिए तो ऑन हो रहा है, तो इसमें थोड़ी थोड़ी साउंड आ रही है देखिए एक स्पीकर की, देखिए जैसे हमने रिपेयर किया उस तरह उससे, ठीक है। अब मैं दूसरे वाले से भी साइड के स्पीकर को खोल लेता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे ऊपर की साइड आपको थोड़े लॉक दिखेंगे, इसे आप स्क्रू ड्राइवर या फिर किसी नुकीली चीज़ से आप इसे खोल सकते हो, ठीक है। जिस तरह मैं खोल रहा हूँ, मैं इसे ऊपर की तरफ निकाल रहा हूँ इसके प्लास्टिक को, ठीक है। नाही रे मावशीकडे तो मावशीकडे तो देखिए काय म्हणता ऊपर की देखिए मैंने इसे खोल लिया है, देखिए फाइनली खुल चुका है। थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए यहाँ से मैंने खोल लेता हूँ जल्दी से, तो मैंने जल्दी से इसे ओपन कर लेता हूँ। देखिए थोड़ा सा ही रह चुका है, ठीक है। तो बहुत धीरे धीरे मैं इसे ओपन कर रहा हूँ जिससे कि इसके लॉक भी टूटे ना, ठीक है। सेफली तरीके से ओपन, ठीक है। तो देखिए मैं दूसरे वाले इसे साइड पे रख देता हूँ, तो इसे तो देखिए अब से मैं थोड़ा सा उठा रहे तो ऊपर की साइड तो निकल जाएगा आसानी से, ठीक है। तो देखिए फाइनली ओपन हो चुका है, ठीक है। देखिए ऊपर की साइड से मैं उसे उठा लेता हूँ, देखिए इस तरह। तो ये फाइनली ओपन हो चुका है। देखिए ये इसका मेन बोर्ड है, देखिए आपको दिख रहा होगा, देखिए ये इसका मेन बोर्ड है। देखिए और यहाँ से स्पीकर से वायर है, देखिए यहाँ से वायर थोड़े से मुझे कटे हुए लग रहे हैं, ठीक है। देखिए यहाँ से देखिए शायद आपको दिख रहा होगा, देखिए यह इसकी मेन आईसी है जिसे ये ऑपरेट हो जाती है, इसे प्रोग्राम करती है, ठीक है। देखिए बोर्ड तो फ्रेश है, सिर्फ हमारे स्पीकर में ही दिक्कत है मुझे लग रहा। देखिए कोई वायर भी नहीं टूटा है, देखिए शायद आपको दिख रहा होगा। बोर्ड क्लियर तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहा, थोड़ा सा ब्लर मार रहा है, ठीक है। तो मैं सही से आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ सही से। देखिए आपको दिख रहा होगा सही से आपको। तो देखिए शायद आपको ठीक से दिखाई देगा। देखिए यहाँ से कोई वायर सिर्फ हमारे स्पीकर के वायर थोड़े से कट रहे हैं, देखिए बाकी हमारे वायर तो सही है। देखिए ये हमारा मेन बोर्ड है, इससे सब ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ठीक है। तो हम जल्दी से देखिए यहाँ से वायर थोड़े कट रहे हैं, तो सबसे पहले हम स्पीकर के वायर से तो इसे कट कर लेंगे। देखिए पीछे से देखिए यहाँ से आपको कटा हुआ दिख रहा होगा इसकी। तो हम पहले इस वायर डिस्कनेक्ट कर लेंगे बोर्ड में से, देखिए इस तरह, ठीक है। तो देखिए फाइनली में से निकाल लिया है। तो देखिए जो सामने से वायर है थोड़े से मैं कट कर लूँगा। तो देखिए तो इस तरह फिर से मैं इसे चेक कर लूँगा इसके स्पीकर के वायर, ठीक है। कंटिन्यूटी रेंज पे लगा के, क्योंकि इसमें, ठीक है। इसमें कंटिन्यूटी आ रही है स्पीकर में नहीं, तो चेक कर लूँगा। देखिए इस पर ऊपर शोल्डिंग थोड़ी लगेगी, देखिए यहाँ से इसे आपको इस तरह चेक कर लेना है। देखिए मल्टीमीटर की 2 प्रोब्स लगा के, ठीक है। तो देखिए इसमें रीडिंग आ रही है, ठीक है।
तो सही से आपको दिखा देता हूँ। देखिए इसमें कंटिन्यूटी आ रही है, थोड़ी सी दिक्कत करे वायर की वजह से इसे दिक्कत कर रही है। देखिए आ रही जा रही है कंटिन्यूटी, थोड़ी सी वायर ये कटा हुआ वायर है, ठीक है। शायद आपको दिख रहा हो, मतलब सुनाई दे रही होगी वीडियो, ठीक है। तो पहले हम इसे कट कर लेंगे, फिर इसके ऊपर हम सोल्डिंग करेंगे। ऐसे निकाले थे वायर, ठीक है। तो देखिए तो यहाँ पे आपको 2 पॉइंट्स दिख रहे हैं, स्पीकर के पॉइंट्स है, ठीक है। देखिए जैसे मैंने निकाले थे वो पॉइंट्स, ठीक है। तो पहले हम देखिए यहाँ से तो वायर है वो पहले मैं इसे कट कर लूँगा और अच्छी तरह से इस पर सोल्डिंग करके फिर से बोर्ड पे ऊपर मैं सोल्डिंग करूँगा, ठीक है। फिर हम इसे चेक करेंगे, ठीक है। तो पहले हम स्पीकर को अच्छी तरह से वायर को छील के अच्छी तरह से हम इस पर सोल्डिंग करेंगे, ठीक है। रिंग तो आ रही है, फिर हम इसे रीडिंग से चेक करेंगे इसकी कंटिन्यूटी स्पीकर की, फिर हम इस पर टेस्ट करेंगे, ठीक। तो देखिए मैंने इसके ऊपर की थी, मैंने इसे छील के अच्छी तरह से मैंने इसके निकाल लिया है, ठीक है। इसके वायर देखिए इसके ऊपर मैं सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो देखिए एक बार हमारा शॉर्ट हो चुका है, दूसरा बार मैं सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो फाइनली हमारी सोल्डिंग हो चुकी है, ठीक है। फिर हम इसे चेक करके दिखा देता हूँ आपको। पहले मैं इसे अच्छी तरह से इसके देखिए चालू वन, देखिए मैंने इसे ऑन कर लिया है, ठीक है। फिर से मैं इसे चालू कर लेता हूँ, देखिए। तो मैंने इसे ऑन कर लिया, देखिए ये ऑन हो चुका है, ठीक है। अब मैं ऐसा आपको सही से दिखा देता हूँ, ठीक है। इसे साउंड आ रही है किसी ब्लूटूथ, ठीक है। इसे कनेक्ट कर लेता हूँ इसके ब्लूटूथ को, ठीक है। फिर हम ऐसा कुछ दिखाते हैं, देखिए मैं ब्लूटूथ को कनेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। मैं इस सॉन्ग को प्ले कर लेता हूँ, देखिए हमारा कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। सॉन्ग को प्ले कर, तो देखिए मैं इसे सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ कि इसमें सॉन्ग प्ले है, देखिए शायद आपको सुनाई दे रहा होगा। देखिए इसमें साउंड आ रहा है, देखिए दूसरे में भी साउंड आ रहा है, ठीक है। देखिए इसमें दोनों में साउंड आ रहा है। मैं इसे कम ज़्यादा कर लेता हूँ, ठीक है। इसमें कम है, तो इसे मेरे बटन को प्रेस करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। कम कर रहा हूँ वॉल्यूम को, देखो अब मैं इसे बढ़ा देता हूँ वॉल्यूम को, देखिए फुल कर ले वॉल्यूम को। तो इसमें साउंड अच्छी तरीके से साउंड आ रही है, देखिए इसे आवाज़ आ रही है। तो इसे जल्दी से मैं पैक कर लेता हूँ, वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड किया है जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। तो देखिए ये ऑन भी हो रहा है अच्छी तरीके से, ठीक है। तो मैं इसे जल्दी से इसे पैक कर लेता हूँ, इसकी बोर्ड को और इसकी बैटरी को, ठीक है। तो जल्दी से इसे मैं पैक करके अच्छी तरह से आपको टेस्ट करके दूँगा फिर से। तो देखिए इस तरह बैटरी को पहले सेट करूँगा मैं, ठीक है। तो बैटरी को अच्छी तरह सेट कर लिया, इसमें से तो बोर्ड को भी अच्छी तरह से फिट कर लूँगा, ठीक है। तो देखिए इससे ऊपर का कवर भी मैं लगा लेता हूँ, ठीक है। तो मैं जल्दी से इसे लगा लेता हूँ। तो मैंने एक कवर को लगा लिया है, एक सेट आ चुका है एक स्पीकर का। तो मैं इस बोर्ड को भी लगा देता हूँ जल्दी से अच्छी तरीके से, ठीक है।
तो देखिए इस तरह मैं इसे कर लेता हूँ फिट। तो फाइनली इसे मैं कर लेता हूँ। देखिए हमारा सेट हो चुका है स्पीकर। ठीक है, देखिए ईयरफोन हमारी वायरलेस हेडफोन बन के तैयार हो चुके हैं। ठीक है, रिपेयर इसके ऊपर का मैं कैप लगा लेता हूँ। ठीक है, तो हम इसे फाइनली टेस्ट कर लेते हैं। देखिए इसे मैं ऑन कर लेता हूँ। देखिए ये ऑन हो चुका है। देखिए तो ये ऑन हो चुका है। ठीक है, तो हम इसे ब्लूटूथ से कनेक्ट कर, इसे मोबाइल से कनेक्ट कर आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाऊंगा। ठीक है, तो देखिए इसमें फिर से मैं बंद चालू कर देता हूँ। मैंने बंद किया था, देखिए ये चालू हो चुका है। मैं बंद किया था, देखिए अब चालू हो चुका है। देखिए तो ये ऑन हो चुका है। देखिए मैं बंद चालू करके भी मैं टेस्ट कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें। ठीक है, तो मैं सबसे पहले देखिए इसे मैंने कनेक्ट कर लेता हूँ इसे। तो मैं इसे जल्दी से इसे सॉन्ग लगा लेता हूँ। ठीक है, मैं सॉन्ग को प्ले कर देता हूँ। शायद आपको सुनाई दे रहा होगा सॉन्ग। ठीक है, देखिए मैं कम कर रहा हूँ। देखिए कम ज़्यादा कर रहा हूँ तो वॉल्यूम अच्छी तरह से काम कर रहा है। ठीक है, देखिए साउंड अच्छी तरीके से आ रहा है दोनों स्पीकर में। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। मुझे चार्जिंग चेक करके भी आपको दिखा दूंगा। मैं सॉन्ग को बंद कर लिया है। ठीक है, देखिए चार्जिंग अच्छी तरह से हो रही है। ठीक है, देखिए इसे लाइट इंडिकेट हो रही है चार्जिंग। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आपकी जरूरत जल्दी से पहुँचे।